हेलो माय लवली फूडीज़, कैसे हैं आप सब। आज मैं आप सब के लिए बहुत ही यमी चिकन स्टार्टर की रेसिपी लेकर आई हूँ। जी हाँ दोस्तों, चिकन लॉलीपॉप ये बहुत ही डिलीशियस और स्पाइसी होता है। आप सब इसे ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।